नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुमित झा। कोरोना महामारी का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। पूरा देश इस कहर से जूझ रहा है। कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं और अब 4 लाख के पार यह आंकड़ा पहुंच चुका है। वहीं कोरोना से मौत की संख्या भी बढ़ती जा रही है। ऐसे में सबके जहन में कई सारे सवाल हैं, कई सारी शंकाएं हैं, भ्रम है, डर है। मसलन कोरोना से बचने के लिए क्या करें, कौन से लक्षण कोरोना के हो सकते हैं, बुखार सर्दी खांसी होने पर क्या करें। तो अगले आधे घंटे बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि ऐसे हर सवालों का जवाब आपको हमारे साथ जुड़े एक्सपर्ट बताएंगे और आप भी सवाल आप पूछ सकते हैं। फेसबुक लाइव भी हो रहा है इस शो का और इसमें कमेंट सेक्शन में भी आप अपना सवाल रख सकते हैं। वो सवाल भी हम लेने की कोशिश करेंगे। और हमारे साथ जो खास मेहमान मौजूद हैं, सबसे पहले आपका उनसे परिचय करवा दें। डॉक्टर वीणा सिंह हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं और साथ ही एचओडी प्लास्टिक सर्जरी डिपार्टमेंट की। डॉक्टर निगम प्रकाश हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट। स्वागत है आप दोनों मेहमानों का। मैं बिना देरी किए दर्शकों का ही सवाल लेता हूं, क्योंकि कुछ देर पहले मैंने फेसबुक लाइव पर दर्शकों से कहा था कि आप अपना सवाल पूछिए, जो हम इस शो में डॉक्टरों के से पूछेंगे, आप लोगों से पूछेंगे। वीणा जी, रंजीत कुमार ने पूछा है कि वैक्सीन लेने के बाद भी पॉजिटिव हो रहे हैं, क्यों? देखिए, वैक्सीन लेने से क्या हो रहा है कि हमारे बॉडीज़ में एंटीबॉडीज़ बन रहे हैं। तो एंटीबॉडीज़ प्रोटेक्टिव तो हैं, लेकिन 100% सुरक्षा नहीं देंगे। तो कोविड का वायरस बॉडी के अंदर एंटर कर सकता है, इन्फेक्शन कर सकता है। लेकिन वैक्सीनेटेड लोगों में ये देखा गया है कि आमतौर पे कोविड पॉजिटिव होने के बाद भी माइल्ड डिजीज़ हो रहा है, मामूली बुखार, सर्दी, खांसी, और उनके ठीक होने की जो टाइम ड्यूरेशन भी है वो भी कम है, जल्दी ठीक हो जा रहे हैं। तो पॉजिटिव तो होंगे, क्योंकि एंटीबॉडीज जो है वो 90% प्रोटेक्शन दे रहा है, बट 100% नहीं है। और इसलिए पॉजिटिव तो होंगे, लेकिन संक्रमण के बाद जो है ज्यादा असर नहीं होगा, आप माइल्ड सिम्टम्स होंगे यस, और बच सकते हैं, ये जरूर है। प्रमोद सिन्हा पूछते हैं कि फीवर में पैरासिटामोल के साथ कौन सी एंटीबायोटिक ली जाए? नॉर्मली जो रिकमेंडेड है, अगर फीवर है तो पैरासिटामोल 500 मिलीग्राम दिया जा रहा है, और साथ में एंटीबायोटिक में एजिथ्रोमाइसिन दे रहे हैं। तो एजिथ्रोमाइसिन दिन में 2 बार 5 दिनों के लिए लेना है। साथ में डॉक्सीसाइक्लिन भी लेना है, जो 100 मिलीग्राम दो बार करके, वो भी 5 दिन के लिए। तो ये दोनों एंटीबायोटिक्स, और साथ में विटामिन सी, मल्टीविटामिन का टैबलेट, एक गैस के लिए दवा अगर पैंटोप्राजोल 40 मिलीग्राम, ये ले सकें तो सबसे अच्छा रहता है, और यही माइल्ड डिजीज के लिए रिकमेंडेड है। ठीक है। डॉक्टर निगम प्रकाश, आप भी आपसे भी कुछ सवाल दर्शकों का रखना चाहेंगे। गोपाल कुमार पूछते हैं, गला सूखना, गला में खराबी और बदन में दर्द, कौन सी दवाई लेनी चाहिए? देखिए, ऐसा है कि आज के दिनों में जब भी कोई भी लक्षण होते हैं तो तुरंत एक एहसास होता है कि शायद ये कोरोना तो नहीं है। तो इसीलिए जब भी ऐसा कुछ हो तो पहले तो जांच जरूर करा लेनी चाहिए, चाहे आप सिंपल गले का ही क्यों नहीं हो कोई सिम्टम। चूँकि देखा गया है, ख़ास करके मैं बच्चों की बात अगर करूं तो बच्चों में डायरिया भी हो सकता है और भी चीज़ हो सकते हैं। तो कोई भी लक्षण हो आज के ज़माने में तो आपको कोरोना का टेस्ट जरूर कराना चाहिए। कोरोना का टेस्ट एक बहुत आसान है, रैपिड एंटीजन टेस्ट। और अगर आप आरटीपीसीआर, जिसमें कि लंबी लाइन है 2-3 रोज़ की, उसके लिए अगर आप नहीं जाना चाहते हो तो अच्छा है कि आप रैपिड एंटीजन टेस्ट जो है बहुत आसान है और 5 से 10 मिनट में मिल जाता है उस रिपोर्ट सामने में। तो उससे पता तो चल जाएगा आपको। अगर मान लीजिए लक्षण बहुत ज़्यादा उस कोरोना के अनुकूल हैं, तब तो आरटीपीसीआर भी कराना पड़ेगा। लेकिन आम तौर से जैसा मैंने कहा, कोई भी लक्षण हो आज के दिन में, चूँकि देखा गया है कि 30 से 40% लोगों में ये पॉजिटिव पाया जा रहा है, तो इसलिए ये अपने वातावरण में है, आप जैसा समझ रहे हैं आप, इसलिए हम लोगों ने ये साफ कहा है कि अंदर में, घर के अंदर भी मास्क लगाना है। तो चूँकि ये हवा में फैल चुका है, अब बहुत संभल के रहने की आवश्यकता है हमको। तो इसलिए गले की खराश के लिए आप कुछ ही दूसरे एंटीबायोटिक की जगह पहले रैपिड एंटीजन टेस्ट जरूर करा के देख लें। और ऑफ कोर्स अगर जैसा कि अभी वीणा जी ने कहा
एजिथ्राल जो है एक दवा है जो कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में काम करती है, ऊपर के श्वसन तंत्र में जी। तो वो आप ले सकते हैं बिल्कुल, उसमें कोई हर्ज नहीं है, वो थोड़ा फायदा करेगा कोरोना में भी। लेकिन अमूमन कोरोना में अभी तक ये प्रूव्ड नहीं है, जितने भी ड्रग्स हैं आप जो भी सुनते हैं, हालांकि बिहार सरकार और यूपी सरकार ने ये दे दिया है आइवरमेक्टिन को भी, लेकिन ये एजिथ्राल हो या डॉक्सीसाइक्लिन, इसका बहुत आंशिक रूप से प्रभाव होता है। इसलिए आमतौर से हम लोग ने रिकमेंड तो कर दिया है, एम्स के प्रोटोकॉल में भी आ गया, लेकिन अभी भी ये डाउटफुल है इसका वैल्यूज। इसीलिए हम लोग आपको बोलते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज है बचाव। अभी के माहौल में सबसे महत्वपूर्ण है बचाव। बिल्कुल, सबसे जरूरी है बचाव, लेकिन उसके बावजूद अगर आप संक्रमित हो जा रहे हैं तो उसके बाद सकारात्मक सोच और डॉक्टरी सलाह, डॉक्टर सलाह जो दे रहे हैं उसका असर करें। और कई डॉक्टर ये भी कह रहे हैं कि भाप 4 टाइम भाप लीजिए, गर्म पानी पीजिए, गार्गल कीजिए, तो ये चीजें हैं, काढ़ा पीजिए, इन चीजों से भी आप सुधार सकते हैं। ये नहीं, मैं बता रहा हूँ इसके बारे में जी। ये मेरे बारे में, मैं इसके बारे में जरा सा डिटेल करना चाह रहा हूँ जी कि आमतौर से जो दवाओं का रोल है वो तो अलग है, लेकिन साथ में एक प्रॉपर न्यूट्रिशन का, एक हाइड्रेशन का, और साथ में जो है ये जो सिंपल मेजर्स है जिसको हम लोग बोलते हैं स्टीम इनहेलेशन, जिसको 2 से 3 बार कम से कम करना चाहिए, और वार्म सलाइन गार्गल। हॉट अगर कहिएगा तो बच्चों में कैसा नहीं कि वो गले जल जाए उसके, तो वार्म सलाइन गार्गल जो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी 3 से 4 बार किया जा सकता है। काढ़ा जो हम लोगों के यहाँ एज ओल्ड चला आ रहा है, उसका भी एक अच्छा प्रभाव देखा गया है आयुर्वेद के द्वारा भी, और ऐसे भी हम लोगों ने देखा है, तो उसका भी एक अच्छा प्रभाव होता है। तो काढ़ा भी पीने से वो गर्म गर्म वो भी एक काम करता है। ठीक है। गले को लेकर बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे लोगों ने, गोपाल कुमार ने तो पूछा ही, सचिन श्रीवास्तव ने भी यही कहा कि गला भारी लग रहा है, कुछ ऐसा लग रहा है फंसा है गले में। विनय कुमार ने भी पूछा खांसी है और गले में दर्द है। रंजीत कुमार ने भी कहा कि सूखी खांसी, गला सूखना, गला में कफ का फंसना, कफ नहीं निकलना, खांसने पर हल्की कमजोरी, क्या किया जाए, कौन सी मेडिसिन ली जाए। ये तमाम सवाल गले को लेकर ही आ रहे हैं। वीणा जी, आपकी राय, आपका जवाब। देखिए, गले में किसी विकास कुमार गुप्ता भी कह रहे हैं कि सर्दी खांसी से परेशान हो रहे हैं, लेकिन कोई सिरप काम क्यों नहीं आ रही है, खांसी होने पर कौन सी दवा ली जाए। दुर्गा शंकर सिंह परमार, तो बहुत सारे लोगों ने खांसी और गले को लेकर ज्यादा सवाल है। सवाल सारे ही बड़े कॉमन हैं, और मैं ये बताना चाहती हूँ कि अगर गले में कोई भी तकलीफ है, जैसे कि खराश हो या थोड़ा दर्द हो या निगलने में तकलीफ हो रही हो, और साथ में भी अगर किसी को सर्दी या बुखार भी है, तो ये तो अभी के समय में ये मान के ही चलना है कि कोरोना का ही संक्रमण होगा। तो जैसा कि बार बार कहा जा रहा है कि सबसे पहले तो अगर संभव है और टेस्ट की सुविधा है तो आप अपनी जांच करवाइए कोविड के लिए। और जब तक कोविड की जांच नहीं हो पा रही है या उसकी रिपोर्ट नहीं आ पा रही है, तब तक कुछ दवाइयों का पालन करना ज़रूरी है, जिसमें कि हमने कहा कि पैरासीटामोल लीजिए। पैरासीटामोल ना सिर्फ बुखार के लिए है, जो कि गले में थोड़ा बहुत जो दर्द है या शरीर में दर्द है उसमें भी फ़ायदा पहुंचाता है। एंटीबायोटिक्स हम लोगों ने एजिथ्रोमाइसिन और डॉक्सीसाइक्लिन के बारे में बताया, ये भी दिया जा रहा है प्रोटोकॉल में। हालांकि एकदम इनका वायरल डिजीज़ पर क्या प्रभाव होता है इसके बारे में बहुत ज़्यादा इस पर अभी शोध नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी दिया जा रहा है कि अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी साथ में होगा तो उसमें फ़ायदा करेगा। और गरारे करने हैं, उसके अलावा ये थोड़ा टाइम लेगा। जैसे इस बार का जो वेव है, सेकेंड पीक, इसमें देखा जा रहा है कि माइल्ड डिजीज़ भी कम से कम 7 से 12 दिन का समय लगा रहे हैं ठीक होने में। तो इतना समय लगेगा, इसलिए जिनको भी कोई भी तकलीफ़ हो रही है, घबराना नहीं है, टेस्ट करवाइए, दवाइयाँ लीजिए, घर में आइसोलेट हो जाइए। जैसे ही सर्दी बुखार लगता है तो ये नहीं सोचना है कि नहीं नहीं मुझे तो कोरोना नहीं होगा, मान के चलिए कि मुझे कोरोना हो ही गया। खुद को आइसोलेट कीजिए दूसरों को बचाने के लिए, ताकि जिस टाइम पे हमारा टेस्ट का रिपोर्ट नहीं अवेलेबल है उस समय तक हम दूसरों में वायरस नहीं फैला रहे हैं। तो आइसोलेट करके और अपने टेस्ट का इंतज़ार करें रिपोर्ट का, और कम से कम 7 से 12 दिन या 15 दिन तक 2 हफ्ते आइसोलेटेड रहें मिनिमम। इतना समय लग रहा है सारे लक्षणों को कम होने में,
कमजोरी भी हो रही है। और कुछ लोगों में सवाल ये भी है कि रिपोर्ट नेगेटिव है लेकिन फिर भी गले में दर्द है, खांसी है। एक दो सवाल इस जुड़े हुए हैं, हालांकि उन्होंने किस तरह की रिपोर्ट करवाई पता नहीं, लेकिन आरटीपीसीआर मैं भी अपील कर रहा हूँ, आरटीपीसीआर रिपोर्ट करवाई। ये सवाल बहुत ही वैलिड है, क्योंकि कुछ लोगों में ये देखा जा रहा है कि लक्षण होने के बावजूद शुरुआती जांच में कोरोना नेगेटिव आ रहा है। तो ये हो सकता है, क्योंकि हो सकता है उस टाइम पे वायरस जो है आपके बॉडी में अभी मल्टीप्लाई कर रहा है, उतना एनफ नंबर में नहीं पहुंचा है कि टेस्ट में उसकी पॉजिटिविटी पकड़ा सके। इसलिए अगर लक्षण है और शुरुआती रिपोर्ट नेगेटिव आया है तो उसमें प्लानिंग यही रहेगा कि 3-4 दिन के बाद एक बार दोबारा से रिपोर्ट करवाना है। और इन सारे केसेस में सेकेंड रिपोर्ट जरूर पॉजिटिव आ रही है, तो इसको नेग्लेक्ट नहीं करना है। ठीक है। हार्ट पेशेंट और जो शुगर के पेशेंट हैं उनके लिए वीणा जी क्या प्रिस्क्रिप्शन, हालांकि डॉक्टर देख के ही बताते हैं, रिपोर्ट देख के ही, लेकिन फिर भी हार्ट पेशेंट और शुगर पेशेंट के लिए भी बहुत सारे सवाल आते हैं कि उनके लिए किस तरह के ख्याल रखे जाएं अगर कोरोना संक्रमण हो गया तो। देखिए, हार्ट और शुगर वाले, हाँ, हार्ट और शुगर वाले जो पेशेंट्स हैं जिनको हार्ट की कोई तकलीफ रह रही है या जिनका बड़े लंबे समय से वो शुगर के मरीज रहे हैं और कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, तो जो जनरल दवाइयाँ बाकी मरीजों के लिए हैं वो तो चलनी हैं। उसके अलावा हार्ट वाले पेशेंट्स में थोड़ा सा हम लोग जो एहतियात बरतते हैं कि एक ईसीजी भी करवा के देख लिया जाता है। एक खून को पतला करने वाली दवा जो ना कि सिर्फ हार्ट वाले पेशेंट में बल्कि बाकी सारे मरीजों में शुरुआती दौर से ही, इवन अगर माइल्ड सिम्टम है, मामूली लक्षण है, तो वो दिया जा रहा है। हॉस्पिटल में अगर पेशेंट हैं या सुविधा है तो इंजेक्शन फॉर्म में ये दवा आती है। अगर घर पर हैं या किसी ऐसे जगह पे जहां इंजेक्शन नहीं पड़ सकता है तो उसका रिप्लेसमेंट टैबलेट फॉर्म में भी है। तो खून को पतला करने वाला दवाई भी बहुत ज़रूरी है। शुगर वाले पेशेंट के लिए ये कहना होगा कि अगर पहले से वो शुगर के मरीज हैं और उनकी शुगर की मॉनिटरिंग चल रही थी तो कोई भी इन्फेक्शन ब्लड शुगर को बढ़ा देता है। कोरोना इन्फेक्शन इसका अपवाद नहीं है, तो शुगर मॉनिटरिंग करते रहना है और अगर ज़्यादा बढ़ जाए शुगर तो अपने डॉक्टर को सलाह लेना है। बिकॉज क्या होता है कि जब शुगर बढ़ता है तो मरीज में दूसरे इन्फेक्शन, दूसरे संक्रमण का भी होने के चांसेस रहते हैं। तो इस चीज़ों से बचाव करना है। इन दोनों मरीजों को, हार्ट और शुगर वाले को, थोड़ा परहेज रखना है, बट बहुत ज़्यादा घबराने की भी ज़रूरत नहीं रहती है। अगर वो अपनी ओरल दवाइयाँ ले रहे हैं शुगर के लिए तो वो लेते रहें, इंसुलिन ले रहे हैं तो लेते रहें। अगर डॉक्टर के संपर्क में हैं तो कई बार जो टैबलेट्स होते हैं उसको इंसुलिन पर कन्वर्ट करने की ज़रूरत पड़ जाती है। ठीक है, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जल्दी से। निगम प्रकाश जी, नॉर्मल फीवर और कोरोना के फीवर में डिफरेंस क्या है? प्रीति कुमारी ने ये सवाल पूछा है। देखिए, हाँ, नहीं, ये बहुत ही उपयुक्त प्रश्न है आज के लिए, इसलिए कि आज कोई भी बुखार हो तो कोरोना का दस्तक ही इसको समझा जाए। और इसीलिए जैसा मैंने कहा कि कोरोना बहुत रूप बदल के प्रकट हो रहा है और ये महामारी जो है हर दिन आपको कितने लोगों का ये जान ले रही है, देख ही रहे हैं आप। तो इसलिए आप जो है कभी भी अनदेखी मत करें। और कोई भी फीवर हो, अभी आप ये सोचे नहीं कि ये दूसरा वजह हो सकता है, ये पहला वजह कोरोना ही समझें और इसका जरूर इसकी जांच करा लें, नहीं तो बहुत ही खराब असर हो सकता है। अगर ये बीमारी अगर थोड़ी दिन छोड़ दी जाए और उसकी मॉनिटरिंग नहीं की जाए तो ये बहुत घातक हो सकता है। इसीलिए अभी आप जो है कोई दूसरे फीवर के डिफरेंशियल डायग्नोसिस पर मत जाएं और हर फीवर को कोरोना फीवर मान के ही चलें। और बहुत सारे लोगों के मन में सवाल ये भी है बच्चों को लेकर, क्योंकि इस बार का जो वेव है, दूसरी लहर में बच्चे भी शिकार हो रहे हैं और इवन इन्फेंट 6 महीने के बच्चे भी हमने देखा खबरों में। हालांकि बच्चे संक्रमित होकर फिर रिकवर भी हो रहे हैं, लेकिन बच्चों के लिए क्या आप सलाह देंगे? कैसे बचाव करें और कोरोना अगर हो गया तो फिर कैसे बच्चों को सुधार करें? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए कि इस बार का जो ये सेकंड वेव है, इसके जो स्ट्रेन्स हैं ये बच्चों को भी उसी तरह से अफेक्ट कर रहे हैं जैसे बड़ों को। और कोई भी पॉपुलेशन, कोई भी एज इससे अछूता नहीं रह गया है। आपने देखा होगा अभी जितने भी कैजुअलिटीज हुए हैं उसमें सब जो है
60 साल के नीचे के ज़्यादातर हैं। और भाग्यवश हमारे जो 19 साल से नीचे की पॉपुलेशन है, जो बच्चों की पॉपुलेशन है जिसको हम लोग मानते हैं, उनमें जो है मौत का सिलसिला थोड़ा कम है, ये ज़रूर मैं बता रहा हूँ। और ये सच्ची बात यह है कि ये जो बीमारी है बच्चों को इक्वली असर कर रही है, लेकिन बच्चों में इसकी जटिलता नहीं होती है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो अभी हो रही है बच्चों के लिए। लेकिन फिर भी आप जान लीजिए बच्चे में होना कितना घातक हो सकता है, मैं ये अभी बताने जा रहा हूँ। इसका रीज़न यही है कि बच्चा जो है वो एसिम्टोमेटिक भी हो सकता है, और बच्चे का जो उसका जो अगर सिम्टम हो, लक्षण हो, तो वो 4 प्रकार का या 5 प्रकार के विभागों में उसको बांटा जा सकता है। एक होता है माइल्ड होता है, जिसमें कि सर्दी खांसी के जैसा होता है वो। दूसरे में हल्का निमोनिया होता है, जिसमें कि ग्रंटिंग वगैरह नहीं होता है। और तीसरा होता है कि सीवियर निमोनिया होता है। और चौथा होता है वो क्रिटिकल होता है, जिसको कि आईसीयू में रखने की जरूरत होती है, जिसमें कि उसके दूसरे सिस्टम जो अफेक्टेड होने लगते हैं लंग्स के अलावा, तो वो हो जाएगा। और एक स्पेसिफिक है 5वां, जो कि है MIS-C, जो मल्टी इन्फ्लेमेटरी सिंड्रोम ऑफ कोरोना। तो ये बहुत रेयर है। देखिए अभी भी मैं कह रहा हूं कि बच्चों में 90% बच्चे बिल्कुल स्वस्थ होकर के निकल जाते हैं। सिर्फ 5 से 7% जो है उनमें कुछ समस्या आती है, जिसको कि निदान करना पड़ता है। रादर कुछ हम लोग एंटीबायोटिक्स भी देते हैं बच्चों में, एमॉक्सिसिलिन भी देते हैं, क्योंकि वो सोचा जाता है कि कभी कभी कोई इन्फेक्शन बच्चों में ज्यादा होता है, तो इसीलिए वो देते हैं भले ही हम लोग, लेकिन आईसीयू के लायक जो है वो कम ही केस होते हैं। आईसीयू के लायक सारे केस नहीं होते हैं, इसीलिए पैनिक होने की जरूरत नहीं है बच्चों के लिए। बच्चों के लिए आपको पैनिक नहीं होना है। बच्चों को सारा होम आइसोलेशन का प्रोसीजर रखना है, बच्चों से आपको बचाव रखना है, ये सारा चीज करना है। जो कोविड अनुकूल व्यवहार है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, दैट हैज टू बी मेंटेन, इसको तो मेंटेन करना है। ठीक है, बहुत सारे सवाल लगातार आ रहे हैं। विकास कुमार ने पूछा था सांस के रोगी को कैसे सुरक्षित रखा जाए। राजीव गुप्ता ने भी पूछा है जिसको सांस की प्रॉब्लम है वो क्या करें सांस के रोगियों के लिए। डॉक्टर वीणा जी, देखिए कोविड में बहुत सारे जो पेशेंट्स हैं, चाहे यंग हों या फिर एजेड हों, उनमें एक स्टेज पर थोड़ा सांस का तकलीफ हो रहा है, स्पेशली जो मॉडरेट कैटेगरी वाले पेशेंट्स हैं। तो जैसे ही कोविड के लक्षण दिखने शुरू हो जाएं या फिर टेस्ट में पॉजिटिव आ जाए, तो जो हम सिखा रहे हैं सारे मरीजों को जो होम आइसोलेशन में है घर पे, कि वो डे 1 से ही पेट के बल कम से कम दिन में 2 घंटे सुबह शाम लेटने की एक्सरसाइज शुरू कर दें। आमतौर पे ये कोरोना वाले पेशेंट्स में देखा गया है कि अगर सांस की तकलीफ नहीं भी है तो इस एक्सरसाइज को शुरू से करने से जब सांस की तकलीफ उत्पन्न होती है तो उस टाइम पे आराम होता है। हॉस्पिटल में भी हमारे किसी मरीज को सपोज अगर रेस्पिरेटरी रेट अगर 25 या 30 देख रहे हैं और थोड़ा बहुत बता रहे हैं कि हमें तकलीफ हो रही है, तो उनको तुरंत हम पेट के बल लेते हैं और लंबा गहरा सांस लेने के लिए कह रहे हैं। कई बार क्या होता है कि मरीज अपना सैचुरेशन घर पे, तो आजकल सब लोग सैचुरेशन मॉनिटर कर रहे हैं, 95 से नीचे जाते ही घबरा जाते हैं। उस घबराहट में क्या हो रहा है कि वो तेज सांसें लेने लग रहे हैं और कह रहे हैं कि फिर हमें और तकलीफ बढ़ रही है। तो उसमें हम यही सिखा रहे हैं कि पैनिक मत होइए, लंबे गहरे सांस लीजिए, पेट के बल लेट जाएं, तकिया लगा करके सिर को थोड़ा ऊंचा रख करके, और ऐसा दिन में 2 बार 3 बार अगर वो कर सके तो उससे उनकी सांस लेने की जो तकलीफ हो रही होगी वो ठीक हो जाती है। ये थोड़ी सी सांस की तकलीफ के लिए रेकमेंडेड है। ठीक है, प्लेटलेट्स कैसे बढ़ाएं? बहुत सारे सवाल जो है ना, ये अभी लोगों के मन में बहुत सारी शंकाएं हैं, ऐसा लग रहा है। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं कि बुखार ठीक हो जाने के बाद भी सर दर्द रहता है, सर्दी जैसा महसूस होता है लेकिन सर्दी नहीं है। शशि रंजन साहब ने पूछा है। कार्तिक सिंह राजपूत ने पूछा है प्लेटलेट इंक्रीज करने के लिए क्या करें। इन दोनों सवालों का जवाब हम ले लेते हैं। वीणा जी, सबसे पहले मैं बता रही हूँ कि जो बुखार ठीक हो जाने के बाद भी सिर में दर्द रह जा रहा है या कमजोरी या सर्दी जैसा जो महसूस हो रहा है,
वो रहेगा। कोरोना के सारे सिम्टम्स जाते जाते कम से कम 3 से 4 हफ्ते लग जा रहे हैं। तो उस दौरान पे सिर में दर्द या शरीर में दर्द या कमजोरी, ऐसे भावनाएं, मतलब ऐसी स्थिति उत्पन्न रह सकती है। तो अगेन घबराना नहीं है, खाने पीने पर ध्यान देना है और थोड़ा रेस्ट पर रहना है। सर्दी जैसा लग भी रहा है तो भी परेशान नहीं होना है, वो समय के साथ तीसरे चौथे हफ्ते होते होते ये सारे लक्षण खत्म हो जाएंगे। दूसरा जो सवाल है कि प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए, तो आमतौर पे लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए। और कोरोना में जो देखा गया है वो कोरोना से प्लेटलेट्स कभी कम नहीं हो रहे हैं। अगर साथ में किसी को डेंगू या दूसरी कोई बीमारी रह रही है तभी प्लेटलेट काउंट्स उनमें कम देखा जा रहा है। और थोड़ा बहुत अगर कम रह रहा है, जैसे अगर हम 1.5 लाख के ऊपर नॉर्मल बोलते हैं और किसी का 1.25 लाख या 1 लाख है, तो हम भी बहुत ज़्यादा घबराते नहीं हैं, एक बार रिपीट रिपोर्ट करवा लेते हैं, कई बार उसमें नॉर्मल हो जाता है। हाँ, अगर प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा कम है, 1 लाख के नीचे आ रहा है या 70,000 के नीचे आ रहा है, तो थोड़ा अलार्मिंग है। वैसे केसेस में डेंगू की जांच करवा लें और उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट होता है। कोई दवा या कुछ खान पान में ऐसा करने से प्लेटलेट्स नहीं बढ़ सकते हैं खुद से। ठीक है, वो बॉडी ही अपना मैन्युफैक्चर करती है जिससे कि बढ़ता है। डॉक्टर निगम साहब, एक सवाल है बहुत छोटा सा, लेकिन ये वैक्सीन को लेकर भी बहुत सारे लोगों के मन में कई तरह के सवाल हैं। कार्तिक सिंह राजपूत कह रहे हैं कि वैक्सीन लेने के बाद बाथ लेना गलत है या सही? नहीं, देखिए ऐसा है कि इसके लिए बहुत सारी भ्रांतियां हैं अननेसेसरी, जिसकी जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल ही नहा सकते हैं, नॉर्मल तरीके से सारा काम कर सकते हैं, सारी दिनचर्या कर सकते हैं। ऑफ कोर्स वैक्सीन लेने के बाद आधे घंटे आपको जरूर इंतजार करना होता है। जिस सेंटर पर भी आप ले रहे हो उस सेंटर पर आधे घंटे आपको इंतजार करना है। वो कोई भी अगर भी होगा साइड इफेक्ट तो वो उसी वक्त पता चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि फिर नहा नहीं सकते हैं आप। नहाने को क्यों नहीं, बिल्कुल नहा सकते हैं। वैक्सीन को लेकर एक और सवाल है, आलम एडी खान, हार्ट का ऑपरेशन हुआ है तो क्या कोरोना वैक्सीन का इंजेक्शन ले सकते हैं? जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। आप जो है कोई भी कोमॉर्बिडिटी है या इवन ओबेसिटी है, कोमॉर्बिडिटी मतलब कहने का किसी भी सिस्टम का कोई प्रॉब्लम, जैसे कि अब एंडोक्रिनल प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन है, कोई क्रॉनिक लिवर डिजीज है, क्रॉनिक किडनी डिजीज है, तो एंड साथ में ओबेसिटी ऑल्सो, ये भी चीज है जिसको कि ऑलवेज कोमॉर्बिड कंडीशन के तौर पे देखा जाना चाहिए। तो ऐसी अवस्था में आप जो है जरूर वैक्सीन लेंगे, वैक्सीन उनको ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल। डॉक्टर वीणा, एक सवाल हमेशा लोगों के मन में रहता है, जो सर्दी खांसी, रनिंग नोज या फिर बुखार अगर नहीं है तो सर्दी खांसी अगर सिर्फ है, बुखार नहीं है, लोगों को लगता है कि हमेशा कहीं वायरल तो नहीं। बहुत सारे से सवाल हैं, अब उन सवालों को हम एक मुश्त आपके सामने रख रहा हूं। फिर से वही सवाल कि सर्दी खांसी सिंपल है, बुखार नहीं है, क्या करें? नहीं, देखिए ये सवाल बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे समाज में अभी के समय में, क्योंकि अभी भी इतना कोरोना का सेकंड पीक आने के बाद, इतने लोगों के संक्रमित होने के बाद भी अभी भी कई लोगों से पूछने पर यही बोलते हैं कि नहीं हमें तो मामूली बुखार हुआ था, थोड़ा सर्द गर्म लग गया था, लग रहा था कि वायरल हो रहा था। अरे तो वायरल मतलब क्या? अभी तो कोरोना वायरस छोड़ के और किसी वायरस की तो हम बात ही नहीं करेंगे, सोचेंगे ही नहीं। तो उन लोगों के लिए मेरा ये संदेश है कि इवन अगर बुखार नहीं हो, सर्दी या खांसी जैसा हो रहा हो, आप बिल्कुल आंख मूंद करके माने कि ये कोरोना वायरस का ही लक्षण है। एक हम लोग बोलते हैं मेडिकल साइंस में डिनायल। कई मरीज जो अभी तक भी संक्रमित नहीं हुए हैं लोग, वो ये विश्वास कर बैठते हैं कि हमें तो कभी नहीं होगा जी कोरोना, जबकि हम सब जानते हैं कि गांव-गांव में कोरोना पहुंच चुका है, हर घर में कोरोना पहुंच चुका है जी। तो ये जो मोड ऑफ डिनायल है, किसी चीज को एक्सेप्ट नहीं करने वाली टेंडेंसी, उसको हमारे मन से हमें हटाना पड़ेगा। और मामूली लक्षण पे भी, और इस बार तो जैसे ये भी देखा गया है कि डायरिया हो रहा है कई लोगों को, ये लक्षण भी कोरोना इन्फेक्शन के लक्षण हैं। तो बिल्कुल आप कोई दूसरा कारण ना सोचे, कोई सर्द गर्म, कोई वायरल, कोई एसी की ठंडी हवा से आपको ये सब तकलीफें नहीं हो रहे हैं। ये एकमात्र कोरोना वायरस के कारण ही हो रहा है
और आप इसी को दिमाग में रख करके तुरंत जांच करवाएं, आइसोलेट हो जाएं और ट्रीटमेंट स्टार्ट करें बिना देरी के। चलिए, बहुत शुक्रिया। बहुत सारे सवाल हमने लिए, बहुत सारे सवालों का जवाब मिला और उन्हीं में बहुत सारे सवाल भी आगे होंगे दर्शकों के, उम्मीद करता हूं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर वीणा और डॉक्टर निगम। इस तरह के सवालों का जवाब हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, आपके शंकाओं का समाधान करते रहेंगे, लेकिन सबसे जरूरी उपाय है बचाव, और बचाव के लिए आपको मास्क पहनना होगा और दूरी 2 गज की बनानी होगी। सबसे जरूरी यही है, भीड़ भाड़ से बचें और 2 गज की दूरी और मास्क का ख्याल रखें। नमस्कार।